نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم ربنا زدنا علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء إلا بشك هم بري أخلاق بري أعمال اور بری خواہشات سے تیری پناہ مانگتے ہیں آمین یا رب العالمین. وَيَوْمَ نُسَجِّرُ الْجِبَالَ وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا. وَيَوْمَ اور اس دن, کس دن؟ قیامت کے دن. پیچھے جب کل ہم نے پڑھا تو بات ہوئی تھی دنیا کی بے ثباتی کی, دنیا کو اتنی امپورٹنس نہیں دینی چاہیے, دنیا کی اٹریکشن کی وجہ سے اپنی آخرت کو خراب نہ کریں. اب بتایا جا رہا ہے کہ اصل سوچو تو صحیح, دنیا والوں جو لوگ دنیا کی اٹریکشن کو ختم نہیں کر پا رہے, ذرا ایک طرف ایک دفعہ دھیان تو دو. جس دن نسیرو ہم چلائیں گے, کیا چلائیں گے؟ نسیرو کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی کو مجبور کر کے چلانا, یعنی جس کے اندر چلنے کی ہمت تو نہ ہو لیکن اس کو مجبوراً کہا جائے چلو. جیسے الجبال پہاڑ ہے نا, پہاڑوں کو چلائیں گی تو پہاڑوں کے پاؤں نہیں ہوتے بہت چل سکے, بلکہ پہاڑ تو نصب ہوتے ہیں, زمین کے اندر بھی اتنے ہوتے ہیں جتنے زمین سے باہر ہوتے ہیں, ان پر چلنے کی ہمت نہیں ہوتی. لیکن قیامت کے دن اللہ پہاڑوں کو حکم دے کے چلو تو پہاڑ اللہ کے حکم کی وجہ سے چلیں گے. وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ, اور جس دن ہم چلائیں گے پہاڑوں کو, اور پہاڑ اس طرح سے ہو جائیں گے, فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً. کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب سور پھونکا جائے گا تو زمین اور پہاڑ سب دھرم برم ہو جائیں گے, اور پہاڑ ایسے ریزہ ریزہ چورا چورا ہو جائیں گے. کتنے بلند و بالا پہاڑ ہیں کہ ان کو کوئی بندہ ہلا نہیں سکتا, ان کی کٹائی کرنے کے لیے ہمیں مشینوں کی ضرورت ہوتی ہے. قیامت کے دن اللہ کے ایک کن کہنے پر, سب سے سخت چیز ہم پہاڑوں کو سمجھتے ہیں نا, اور سب سے اونچی چیز بھی پہاڑوں کو سمجھتے ہیں, تو وہ غرور اور تکبر اور سخت ہونے کے اعتبار سے سب ختم ہو جائے گا. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَسُیِّرَتْ الْجِبَالُ فَكَانَتْ سَرَابًا, کہ وہ سراب ہو جائیں گے, یعنی ریت کے ذروں کی مانند ہو جائیں گے. جیسے ریت کے ذرے پڑے ہو نا تو کبھی ہمیں لگتا ہے کہ شاید یہ پانی ہو, تو پہاڑ اتنے بلند و بالا پہاڑ اس دن ریت کے ذروں کی مانند ہو جائیں گے. پھر وتر الارض بارزتن, اور آپ دیکھیں گے زمین کو بارزتن کھلی ہوئی. آیا انہیں زمین کا نقشہ ہی بدل جائے گا, بالکل کھلی صاف ہو جائے گی, ہر چیز پلین ہو جائے گی, جو دریا پہاڑ ہر چیز ختم ہو جائے گی, اور جیسے پلین چیز ہوتی ہے اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی, بالکل زمین ایسے ہموار ہو جائے گی, کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں رہے گی باقی. اور اس کا ایک مطلب یہ بھی کیا جاتا ہے کہ جو کچھ اس کے اندر ہوگا وہ نکال کر باہر پھینک دے گی, صاف کر دے گی اپنے اندر جو کچھ بھی ہے, جو انسان کے اعمال ہیں اس ویسے بھی مادی چیزیں ہیں, سب کچھ نکل کر باہر آ جائے گا. پانی, معدنیات, پہاڑ, چرند پرند, کیڑے, جانور, حشرات, سمندر کے جانور, مچھلیاں, ہر چیز نکل کے باہر اللہ کی حضور آ جائے گا. اسی لیے اللہ کہتے ہیں وَحَشَرْنَاهُمْ, اور اکٹھا کر لیں گے ہم انہیں, کنہیں؟ سب کے سب کو. فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا, ہم کسی ایک کو بھی نہیں چھوڑیں گے. نغادر غدر سے غین دار, غیدار بھی اسی سے ہوتا ہے, یعنی چھوڑ دینا. تو اللہ کہتے ہیں
कि हम इकट्ठा करेंगे उन सबको, और एक भी बंदा ऐसा नहीं रहेगा, एक महलूक में से एक भी चीज ऐसी नहीं रहेगी कि जिसको हम छोड़ दें। सब अल्लाह के सामने इकट्ठे हो जाएंगे, जर्रा जर्रा अल्लाह के सामने आ जाएगा। वा इदल वुहूश हुशिरत, एक भी नहीं बच सकेगा। अल्लाह सुब्हान तआला सूरत अनाम आयत 38 में फरमाते हैं, जमीन में कोई चलने वाला जानदार नहीं और ना कोई परिंदा जो अपने दो परों से उड़ता हो, मगर तुम्हारी तरह उम्मतें हैं, हमने किताब में किसी चीज की कमी नहीं छोड़ी, फिर वो अपने रब की तरफ इकट्ठे किए जाएंगे। यानी जमीन में चलने वाला हर जानदार, परिंदा है, कीड़ा है, हशरात है, चींटी है, हर चीज अल्लाह के सामने आ जाएगी। कैसे आएगी? अल्लाह ने वो भी नक्शा खींच दिया, किस हालत में वो अल्लाह के सामने आएंगी। वउरिदू अला रब्बिका सफा, और वो पेश किए जाएंगे आपके रब पर सफ दर सफ, हाजिर हो जाएंगे। जरा नक्शा खींचिए कि जमीन में से हर चीज निकल के बाहर आ गई है, हर चीज सामने है, और अब वो सारी चीजें इकट्ठी, जमीन बिल्कुल साफ हो गई है, सब अल्लाह के सामने हाजिर हो रहे हैं, अल्लाह के सामने जाके खड़े हो रहे हैं। और कैसे? लाइनें बनाकर, कोई बेतरतीबी इख्तियार नहीं करेगा, सब सफ दर सफ। आपको पता है जिस बंदे से हम डर रहे होते हैं ना, उसके सामने जाते वक्त हम बड़ा एहतमाम करते हैं, बड़ी एहतियात बरतते हैं, बड़ा अदब और एहतराम का लिहाज रखते हैं। क्यामत के दिन भी कोई हमारी लाइनें नहीं बनवाएगा, इंसान खुद ही अपनी लाइनें बना लेंगी, खुद सफ दर सफ इकट्ठे हो जाएंगे, सफ में खड़े हो जाएंगे, और फरिश्ते फरिश्ते भी सफ में खड़े होंगे। अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते ना, वजा रब्बुका वल मलकु सफा, तो फरिश्तों की भी सफे बनी हुई होंगी, सब बंदे अल्लाह के सामने आजिज हो जाएंगे। वउरिदू अला रब्बिका सफा, जो लोग मानते नहीं थे वो सब मान जाएंगे कि देखो अल्लाह ने इकट्ठा कर लिया, एक चीज भी होगी छुपी नहीं होगी। हदीस में आता है कि अगर क्यामत के दिन हक वालों को उनके हकूक हर सूरत अदा किए जाएंगे, हत्ता कि बगैर सींग वाली बकरी को अगर सींग वाली बकरी ने मारा होगा तो उस बकरी से बदला दिलवाया जाएगा। ये जानवरों की बात है, हम इंसान होकर एक दूसरे के साथ कितना बुरा सलूक करते हैं, चलते फिरते हाथ चलाते रहते हैं, जुबान चलाते रहते हैं, लोगों का हक खाते रहते हैं, माल खाते रहते हैं, यकीन जानिए उस दिन कुछ भी छुपा नहीं रहेगा। इंसानों के साथ साथ उनके किए गए जरायम और उनकी निकियां वो भी सब सामने आ जाएंगी। वउरिदू अला रब्बिका सफा, हर चीज सामने। और फिर उस दिन इंसान शर्मिंदा भी होगा, डरा हुआ भी होगा, यकीन जानिए खिला देने वाला मंजर। वउरिदू अला रब्बिका सफा, आज अल्लाह कह रहे हैं आज मेरे सामने खड़े हो जाओ, लेकिन हम नहीं ना खड़े हो रहे। अल्लाह कहेंगे लकद जितुमूना, अलबत्ता तहकीम, आ गए तुम हमारे पास, भाग रहे थे ना, आगे आगे भागते जा रहे थे, तुम्हें हमने दुनिया में बड़ा कहा, हमारे पास आ जाओ, आके नेक अमल करो, हमारे सामने ऑबिडेंट होके खड़े हो जाओ, लेकिन तुमने अपनी मनमानी की, देखो हमने तुम्हें अपने पास बुला लिया, अब तुम जाओ कहीं भाग कर, तुम्हें कहीं भी जाए फिरार नहीं मिलेगी, कहीं पर भाग के नहीं जा सकते, मुझे जुटला नहीं सकते, मेरा इंकार नहीं कर सकते, आज बचने की कोई जगह नहीं। लकद जितुमूना, अलबत्ता तुम आ गए हो हमारे पास, कमा खलकनाकुम अव्वल मर्रा, जैसा कि पैदा किया था हमने तुम्हें पहली मर्तबा। पहली मर्तबा अल्लाह ने कैसे पैदा किया? बेलिबास, बेखतना, जूते भी नहीं थे पहने हुए, बिल्कुल बरहना। ऐसे ही इंसान अल्लाह के सामने जाएंगे क्यामत के दिन, बेखतरा बेलिबास होकर। बुखारी की हदीस है कि आयशा सद्दीका रज़ी अल्लाह अन्हा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछती हैं कि अल्लाह के नबी, अल्लाह के नबी ने जब फरमाया ना कि क्यामत के दिन नंगे पांव, नंगे बदन और बगैर खतने के इकट्ठे किए जाओगे, तो आयशा सद्दीका रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि मैंने कहा अल्लाह के नबी मर्द और औरत एक दूसरे को देखेंगे। आपने फरमाया आयशा
मामला इससे कहीं सख्त होगा। उन्हें तो इस चीज की परवाह ही नहीं होगी, सोच ही नहीं आएगी। कैसे देखें, अपनी अपनी पड़ी होगी, किसी को किसी की परवाह ही नहीं होगी, इस कदर मामला संगीन होगा। इसी तरह एक और हदीस है कि जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत पढ़ी कि जिस तरह हमने पहली पैदाइश की इब्तिदा की, इस तरह हम इसे लुटाएंगे, ये हमारे जिम्मे वादा है, लेकिन हम इसे पूरा करने वाले हैं। तो इस हदीस में आगे जाके ये आता है कि सब चूंकि बेलिबास होंगे, तो सबसे पहले जिसे लिबास पहनाया जाएगा वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम होंगे। तो इससे पता ये चलता है कि मुसलसल बेलिबास कुफार ही रहेंगे, जो ईमान वाले होंगे उनको एक खास प्रोसेस के बाद लिबास दिया जाएगा। जन्नत के लिबास की बात अक्सर की जाती है ना, जन्नत के तस्करों में ऐसा ऐसा लिबास होगा, तो बेलिबास ही इंसान वैसे अनकंफर्टेबल फील करता है। लेकिन कियामत के दिन ऐसे ही आएंगे जैसे हम पैदा हुए, लेकिन कोई किसी को देख ही नहीं सकेगा, इतनी परवाह नहीं होगी किसी की भी, अपनी अपनी परवाह बस होगी। उर्दू अला रोटी का सफा लकद जितुमुना कमा खलकनाकुम अव्वल मरा बल ज़अमतुम अल्लन नजअल लकुम मौईदा, बल्कि गुमान किया था तुमने कि हम तुम्हें हरगिज भी तुम्हारे लिए कोई वादे का वक्त या जगह मुकर्रर नहीं करेंगे, या कोई नहीं बनाएंगे ऐसा प्रोसेस कि तुम्हें हमारे सामने आके खड़ा होना पड़ेगा। इनकार करते थे ना, अब आए ना लाइन पे, आकर अब तुम्हारी जुबान भी हमारे सामने नहीं खुल सकती। आज सारा हुक्म अल्लाह का है, कोई अल्लाह के सामने बात नहीं कर सकेगा। कि जानिए इतना बड़ा मजमा होगा, हर बंदा हाजिर होगा, बूढ़े मर्द जवान औरतें, अव्वल आखिर अनपढ़ जाहिल, छोटे बड़े, जो गुजर गए वो भी, जो अभी आने वाले हैं वो भी, जो मर गए, हर बंदा हाजिर होगा। बहुत बड़ा हुजूम होगा, और एक बात, उस हुजूम में भी इंसान खुद को तनहा महसूस करेगा। कभी जो हज वगैरह करते हो ना, तो वो लोग आके अपने एक्सपीरियंस बताते हैं कि हज में मामला ऐसा होता है हशर वाला, कि हर बंदे को अपनी परवाह, वहां पे सब इतना बड़ा मजमा होता है, लेकिन अगर कोई बंदा गुम जाए तो ऐसा लगता है जैसे वो पूरी कायनात में तनहा अकेला, कोई उसकी मदद करने वाला नहीं, कोई उसको हेल्प नहीं कर सकता, उसे पकड़ नहीं सकता। दुनिया में चंद लोगों के मजमे में हमारी ये कैफियत होती है। अगर कभी आप बाजार गए किसी ऐसी जगह पे जहाँ पे बहुत ज्यादा हुजूम हो और आप घूम जाएं, तो आप इतने बड़े हुजूम में भी खुद को तनहा महसूस करते हैं। कयामत के दिन ऐसी होगा कि इतनी बड़ी गैदरिंग होगी, लेकिन उसके बावजूद इंसान खुद को अकेला महसूस करेगा, तनहा, कोई उसका साथी नहीं होगा, कोई उसकी हेल्प नहीं कर सकेगा। और ये इकट्ठा क्यों किया जाएगा? अल्लाह सुब्हान तआला ये अदालत क्यों लगाएंगे, इस सामने क्यों पेश करेंगे हिसाब किताब के लिए? वउदी अल किताबु, रख दी जाएगी किताब, किधर रख दी जाएगी? उनके हाथों में। फिर क्या होगा? फतरल मुजरिमीना, बस आप देखेंगे मुजरिमों को, मुशफिकीना डर रहे होंगे। मुशफिकीन शफक से है, शीन फाकौफ, शफक कहते हैं ग़ुरूब आफ्ताब के वक़्त रोशनी और तरीकी का इख्तलात, रोशनी भी होती है और तरीकी भी आ रही होती है, दोनों आपस में मिलते हैं, तो उसको शफक कहते हैं। इसी तरह शफकत, शफकत उस मोहब्बत को कहा जाता है जिसमें खौफ भी शामिल हो। जैसे बच्चों पे शफकत की जाती है ना, तो कब, जब वो थोड़ा सा बीमार हो जाए तो हम उनसे प्यार भी कर रहे होते हैं, साथ साथ हमारे दिल में खौफ भी होता है कि उनको कहीं कुछ हो ना जाए। तो शफकत वाले रवैये में या उस एहसास में मोहब्बत के साथ साथ खौफ भी शामिल होता है, उस बंदे को खो देने का, या उसकी, समझे, उसकी बीमारी का, उसे कुछ हो जाने का। शफकत भी खुशी और गमी के जज्बात से मिला जुला एहसास है। मुशफिकीन का मतलब क्या होता है? डरे हुए होंगे। तो मुजरिम डर रहे होंगे, क्यों डर रहे होंगे? सब कुछ जब सामने देख लेंगे कि हम इनकार करते थे,
हम तो मानते थे, हम कहते थे कि ये नहीं होना, ये बस कुरान में लिखी हुई बातें हैं। मिम्मा फी, जो कुछ वो उसमें देखेंगे उस किताब में, वह यकूलूना, और वो कहेंगे या वैलतना, हाय अफसोस हम पर, तअज्जुब का इजहार करेंगे, माली हाजिर किताब, क्या हो गया इस किताब को, इस किताब में तो ला युगादिरु सगीरतु वला कबीरा, इसने तो कोई छोटी ना कोई बड़ी चीज छोड़ी है, इल्ला सोहा, मगर इसने उसको काउंट किया, गिन गिन के लिखा हुआ, इसने कोई छोटी सी चीज भी हाथ से जाने नहीं दी, एक एक चीज काउंट करके उसने लिखी है। अब जब वो किताब पकड़ेंगे और जब देखेंगे, अब हमारे नंबर्स लगने हैं, समझे? जैसे अक्सर ऐसे होता है कि रिजल्ट अनाउंस होना हो तो हम कहते हैं कि नहीं, मैंने नहीं चेक करना, मुझे डर है कहीं मेरी सप्ली ना आ जाए तो फिर मैं कैसे फेस करूंगी, हम जानबूझ के रिजल्ट, कुछ ऐसे स्टूडेंट डरे हुए होते हैं ना, इनको अपने मामला का पता होता है कि हमारे पेपर्स कैसे हुए हैं, तो वो अपना रिजल्ट चेक करना ही नहीं चाहते। बड़े ऐसे स्टूडेंट्स आपको मिलेंगे। तो ऐसे ही कियामत के दिन जब नंबर्स लगने हैं, किताबें हाथ में पकड़ ली हैं, अब मुजरिमों को पता है कि उनके नंबर्स लगने हैं, अब उनको ये भी पता उन्होंने क्या क्या किया, और फिर उनको कुछ अमल ऐसे होंगे उनको पता ही नहीं होगा किताब में लिखे हुए हैं, सही डर जाएंगे, डर जाएंगे और कहेंगे आए क्या होगा हमारा, अब आजिज़ी आ जाएगी। तो अच्छु भी कैसी किताब है, किस किस्म की किताब है कि इसने तो हमें किसी मुंह दिखाने के लायक ही नहीं छोड़ा। क्यामत का मंजर जहन में लाइए, साथ साथ इमेजिन कीजिए कि कैसी कैफियत होगी। इंसान ताजुब क्यों करेगा किताब देखकर? सबसे पहली बात कि जो काम वो बुरा समझता ही नहीं था, जब वो उस किताब में मौजूद होगा और उसकी बुराई लिखी होगी तो ताजुब करेगा, हाय मैंने तो ये काम बुरा किया ही नहीं था, लेकिन उसने लाशौरी तौर पे किया होगा। तो छोटी सी भी चीज जो उसने किसी को अपने फेशियल एक्सप्रेशन से भी तकलीफ दी होगी ना, अल्लाह वो भी किताब में लिखेंगे, फरिश्तों से लिखवाई गई है वो भी चीज। हमारी फेशियल एक्सप्रेशन, हमारे सोचने का तरीका, हमारी नेगेटिव सोच जिसकी वजह से हम दूसरों के अगेंस्ट हो जाते हैं, ये छोटी सी छोटी चीजें भी उस किताब में मौजूद होंगी, और वो देखकर ताज्जुब का इजहार करेंगे, या वैलतना, हाय अफसोस क्या हो गया इस किताब को, इसने ये नॉर्मल सी चीज को भी नहीं छोड़ा, वला कबीरतन, और बड़ी से बड़ी चीज। फिर एक रीजन ये भी होगी उनका ताज्जुब करने की कि वो सोचेंगे कि हाय कितनी बुरे कामों के अंदर जिंदगी गुजार किया है, इतने बेकार कामों में जिंदगी लगा दी हमने, आज उनका नतीजे कुछ नहीं, अपने आप पर अफसोस करेंगे, काश हम अच्छी जिंदगी गुजार लेते, काश प्रोडक्टिव वर्क कर लेते, काश हम अच्छे काम कर लेते, आज हमें शर्मिंदा ना होना पड़ता, आज हम नमाज पढ़ते हैं, सदकात देते हैं, हमारे सदकात और नमाज की क्या क्वालिटीज होती हैं, बस ऐसे ही भागते चले जा रहे हैं, ऐसे कि जैसे हमारे पीछे कोई दौड़ रहा है। अहसन अमल की बात हुई है बारहा, इसका मतलब यह है कि क्वालिटी वर्क जो है वो होना चाहिए, काम थोड़ा हो लेकिन कदर कीमत उसकी ज्यादा हो, अच्छा हो। अल्लाह के नबी सल्लम को भी तो ऐसी आदतें पसंद थी ना, कि चाहे नेकियां थोड़ी हो लेकिन ऐसे हो जो इस्तकामत जिसमें हमें अख्तियार कर सके। हम जब हमारा अंदर से लेवल बढ़ते ईमान का, 2 4 दिन अमल करते हैं फिर बिल्कुल आम हो जाता है, इसलिए छोटे स्टेप्स लेने चाहिए लेकिन क्वालिटी का वर्क हो, क्योंकि हमारी क्वालिटीज भी वहां पे मेंशन होंगी कि किस क्वालिटी का काम किया है हमने। ला युगादिरु सगीरतुं वला कबीरा, छोटी बात मतलब स्माइल है ना, स्माइल ये छोटी बात है और कहका बड़ी बात है, तो स्माइल की स्माइल भी काउंट की हुई होगी अल्लाह ने, और अगर किसी को देखकर कहका लगाया है तो वो भी लिखा हुआ होगा, अगर किसी को देखकर पॉजिटिव स्माइल दी है तो साथ मेंशन होगा कि इसकी स्माइल पॉजिटिव थी, अगर किसी को नेगेटिव स्माइल दिया, तंज की स्माइल दी है तो साथ मेंशन होगा कि इसकी जो स्माइल थी दिल के अंदर नेगेटिविटी थी। इमेजिन करें कितनी बातें हम लोगों से छुपाते हैं लेकिन उस किताब के अंदर एक एक चीज लिखी हुई होगी। अब सगीरा गुनाह से सैयदना जुबैर रजी अल्लाह बयान करते हैं कि सगीरा गुनाह मसलन गैर महरम
का किसी औरत को हाथ लगाना, ये सगीरा हो गया। और अगर मतलब इसके अलावा नजर से देख लेना, बुरी नजर से देखना, गलत नजर से देखना, अट्रैक्टिव अट्रैक्शन का बायस बनाना अपने लिए, ये है जी छोटा गुना। और बड़ा गुना क्या हो गया? जीना। तो छोटे छोटे अमल जिनको हम आम समझते हैं वो भी, और बड़ी बड़ी बातें भी इसमें लिखी होंगी, सब कुछ कतरा कतरा लम्हा लम्हा। और ये भी बात अहसाहा गिन गिन के लिखा हुआ होगा कि जिंदगी में ये काम उसने कितनी बार किया, कितनी बार उसने दूसरों को तकलीफ पहुंचाई, कितनी बार तंजिया मुस्कुराहट लोगों को दी, कितनी बार किसी के खिलाफ बातें की। और फिर एक एक बात, अब तो देखिए ना, अच्छा पहले जमाने में तो चलो लोग सोचते होंगे कि कैसे काउंटिंग होगी, एक एक बंदे की इतना टाइम लग जाएगा। अब तो हमें इस बात का भी कोई हमारे पास बहाना नहीं है अपने आप को मुतमिन करने का, कैलकुलेटर आपके पास है, कंप्यूटर, कितनी जल्दी काउंटिंग, यानी एक सेकंड में नहीं लगता आप डाटा एंटर करते हैं काउंटिंग हो जाती है। अब तो ऐसी ऐप्स आ गई हैं कि खुद बहुत डाटा एंटर होता जाता है, आपने प्रोसेस किया होता है और काउंटिंग आपके साथ साथ होती जाती है, इवन के कैटेगरीज के मुताबिक कि इस कैटेगरी की इतनी चीजें इसमें हैं, इसके उसमें सब कैटेगरीज भी आ जाती हैं, ये एक एक चीज काउंट हो गई है। अब हमारे लिए इस चीज को सोचना और आसान हो गया। हम तो ये चीज इस्तेमाल करते हैं, अल्लाह की मशीनरी तो इंसानों से भी बाला था, वो बहुत बारीक बीन है, वो बाल बराबर नेकी को भी देख रहे हैं। ये लफ्ज अहसा है ना, ये बहुत खतरनाक है, बहुत डराने वाला, कि अल्लाह ने गिन गिन कर लिखी होंगी चीजें, इसने कितनी नमाजें पढ़ी, कितनी नमाजें नहीं पढ़ी, किस किस क्वालिटी की नमाज पढ़ी, ए ग्रेड की कितनी नमाजें हैं, बी ग्रेड की कितनी नमाजें हैं, सी ग्रेड की कितनी नमाजें हैं, और कितनी नमाजें ऐसी हैं जिनके नंबर ही नहीं लगे हुए होंगे, नमाजें लिखी हुई होंगी लेकिन जीरो मार्क, मार्किंग नहीं हुई होगी। क्यों? क्योंकि उस नमाज की नीयत में शायद खोट थी, उस नमाज की नीयत में दिखावा था, या फिर उस नमाज को बेवक्त पढ़ा, वक्त पे अदा ना हुई, तो अल्लाह की तरफ से उस नमाज की मार्किंग नहीं लगी होगी। बहुत से ऐसे अमल होंगे कि नीयत और इखलास के ना होने की वजह से उनके नंबर्स ही नहीं लगाए हुए होंगे। कीन जाने किस कदर हम बेपरवाही की जिंदगी जी रहे हैं ना, मतलब हम सोचते हैं कि अल्लाह को बस फॉर्मेलिटी की चीजें चाहिए, बस फ्राइज चाहिए। किताब में मेंशन होगा इस बंदे ने इतनी नमाजें पढ़ी हैं, लेकिन अगर क्वालिटी मैच ना की अल्लाह की क्वालिटी से, यकीन जाने दुख तब होगा जब हजारों नमाजें होंगी लेकिन अगर उनके नंबर ना लगे हुए। और दुख फिर ये भी होगा कि नमाजें नहीं पढ़ी हुई उसके बारे में लिखा हुआ होगा। और जिन गुनाहों को हम कुछ भी नहीं ना समझते, हकीर समझते हैं, उनसे भी बचना चाहिए। क्योंकि एक दफा अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को कहा कि तुम छोटी छोटी गुनाहों को भी मामूली ना समझा करो। यूं समझो कि जैसे एक दो बंदे हैं ना, तो किसी जंगल में गए हैं और छोटी छोटी लकड़ियां इकट्ठी करते हैं, वो लकड़ियां इतनी इकट्ठी हो जाती हैं कि अगर उन पर खाना बनाना चाहे ना तो वो खाना बन जाए। इसी तरह छोटे छोटे गुनाह मिलकर पहाड़ बन जाते हैं और फिर वो इंसान ढेर लग जाता है। और फिर अल्लाह ने तुमको शुमार भी किया हुआ ना, अहसाहा गिना हुआ है, काउंट किया हुआ है, और जितनी बार वो काम किया उतनी बार लिखा हुआ है, जिस एक्शन से किए वो एक्शन भी लिखा हुआ है। अनस रजी अल्लाह अन्हु अपने साथियों को कहा करते थे, तुम्हारे नजदीक कुछ अमल ऐसे हैं जिनको तुम बाल से भी बारीक समझते हो, लेकिन हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में उसे खलाकत अमेज समझते थे। तो किसी के नजदीक छोटा गुना बड़ी बात नहीं होती। हम कहते हैं कुछ नहीं होता, सभी कर रहे हैं, मैं भी कर लूंगी तो क्या हो जाएगा, मेरे करने से क्या दुनिया बदल जाएगी। यकीन जाने बहुत से ऐसे काम हम सिर्फ ये सोच के कर रहे हैं, सारी दुनिया कर रही है, छोटा सा तो काम है, और वो छोटे छोटे मिलकर पहाड़ बन जाएंगे, और फिर उनका बोझ कैसे उठाएंगे हम। कुछ लोगों को तो
छोटे छोटे गुनाह करते हुए अफसोस होता है, लेकिन कुछ अपनी जिंदगियां जाया कर रहे अफसोस ही नहीं होता उनको। वक्त जाया एक एक जगह पे बैठ कर दो दो घंटे गुजर जाते हैं फजूल एक्टिविटीज में, एहसास तक नहीं होता कि हम किन कामों को देख रहे हैं, क्या चीज रिसर्च कर रहे हैं, किन पे वक्त गुजार रहे हैं। यकीन जानिए अब वक्त जाया करना इतना आसान हो गया है, जाया करके भी अंदाजा नहीं होता कि हम जाया कर रहे हैं। फेसबुक पे चले जाए, पहले फेसबुक का ये मामला होता था कि वहां पे कुछ अच्छी एक्टिविटीज आती थी, अब वहां पे भी शायद टिकटॉक की तरह की छोटी छोटी वीडियोस आना शुरू हो गई हैं, अब उस पे टाइम जाया हो जाता है। यानी फितने बढ़ रहे हैं, अब हक और बातिल एक जगह पे आ गया, अब फूंक फूंक के कदम रखना है हमें, अब अपने आप को बचाना है कांटेदार जाड़ियों से, अपने बारीक कपड़े को, अपने तकवा को बचाना, अदरवाइज फिसल जाएंगे, कोई नहीं बचा सकेगा, बहुत मुश्किल हो गया है। तो लेकिन हम ये नहीं कह सकेंगे अल्लाह फितरों का दौर था और हम हमारे लिए बचना मुश्किल था। अल्लाह ने तो कह दिया ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरा, बड़े बड़े जो अखलाकियात के गुनाह करते हो वो भी, वो छोटे छोटे जो अकेले बैठ के अपने मोबाइल पे करते हो ना, वो भी काउंट किए जाएंगे। इसलिए अपनी एक्टिविटीज को हमें देखना चाहिए, मसरूफ होना यही काम नहीं है। एट द एंड हमारे पास हमने क्या कमाया है, हम जो काम कर रहे हैं उसकी वजह से हम क्या अर्न कर रहे हैं, क्या हासिल कर रहे हैं, ये मैटर करता है। और फिर इंसान उस किताब को देखकर इसलिए भी डरेगा, या वैलतना मा लिहाज़ल किताब, अफसोस इस वजह से भी करेगा कि अब जो मैंने काम किया उसका नतीजा क्या होगा, मेरे साथ किस हद तक बुरे वाला मामला पेश होगा। अब देखिए ना, पहले दौर में लोगों को तो चलो तहरीरी नामा माल पे था, अब जब से वीडियो सिस्टम आ गया, एक एक चीज एक एक एक्शन नोट किया जाता है, ट्रैफिक को देखने के लिए कैमरे लगाए जाते हैं और वहां पे जो भी कोई गलती करता है उसको पकड़ लिया जाता है। हमारे भी कैमरे लगे हुए हैं अल्लाह के फरिश्तों, एक एक एक्शन हमारा काउंट किया जा रहा है, अहसाहा शुमार किया जा रहा है, वजदू मा अमिलु हाजिरा, और वो पालेंगे जो इन्होंने अमल किए हाजिर। इसकी एक तफसीर ये है कि उनके एक्शंस उनके सामने लाए जाएंगे कि देखो ये काम तुमने इस एक्शन के साथ किया था, तुम्हारे माथे पे तेवड़ी थी, तुम्हारे फेशियल एक्सप्रेशन ऐसे थे, उसको उसकी वीडियोस दिखा, ये न्यू समझ ले, ये तो अल्लाह ही जानते हैं ना, लेकिन हम इमेजिन इतना कर सकते हैं कि उसकी वीडियोस दिखाई जाएंगी, ये देखो खुद देखो, प्रूफ दिया जाएगा ये एक्शन है तुम्हारा, इवन के दिल जो दिल में बुरा रखा होगा वो भी सामने आ जाएगा, हाथ कान जुबान पाँव हर चीज खुद बोलेंगे, हम झूठ नहीं बोल सकेंगे, हम बचा नहीं पाएंगे खुद को। और इसका एक मतलब ये भी है कि नतीजा अमल के मुताबिक होगा, जैसा नतीजा किया होगा, जैसा अमल किया होगा वैसा वो नतीजा हाजिर सामने पाएंगे। मसलन माल माल यतीम के बारे में, यतीम का माल खाने के बारे में हदीस है कि, बल्कि कुरान की आयत है, सूरह निसा में आप पढ़ के आए हैं कि जो यतीम का माल खाता है वो जहन्नम अपने पेट में आग बढ़ता है, तो क़यामत के दिन ऐसे बंदे के पेट में आग होगी। फिर इसी तरह ज़कात के मामले में आपने पढ़ा कि सांप बनकर उसे डसेगा, तो इसी तरह चुगलखोर की सजा कि उसको आग की लगाम पहनाई जाएगी, जुबान उसकी यानी दुनिया के अंदर तो चुगलियां करने वाला, चुगली का क्या मतलब होता है, इधर की बात उधर करना, उधर किधर करना, शिकायतें लगाना, लोगों की कंप्लेंट्स करना, फलाने मेरे साथ ये किया, फलाने ये किया, तो ऐसे बंदों को क़यामत के दिन आग की लगाम पहनाई जाएगी। दुनिया में तो नहीं थी वो लगाम में आ रहे, लगाम क्या होती है जिससे किसी को खींचा जाता है, चुगलखोर के मुंह में आग की लगाम होगी, इसको खींच के रखा जाएगा। और फिर इसी तरह वजह दू मा अमिलु हाजिरा, अगर किसी ने नेक अमल किए होंगे ना तो नेक अमल करने वाले को भी उनकी नेकियों के मुताबिक अजर दिया जाएगा। जैसे
सूरत बकरा और आले इमरान पढ़ने वाले के लिए दोनों सूरतें परिंदों के झुंड की शक्ल तैयार कर लेंगी, बादल बन जाएंगी, छतरी यानी उसको हिफाजत में रखेंगे, प्रोटेक्ट करेंगे, रोजा ढाल बन जाएगा। इसलिए जो कुछ भी किया होगा वो खैर का है, वो शर का है, हर चीज हाजिर होगी। वजदु मा अमिलू हाजिरा। अब देखिए ना, जैसे जेल के कैदी होते हैं उनके साथ चिप लगाई जाती है, वो जहां जहां पे भी जाते हैं उनका हर एक्शन या उनकी बातें रिकॉर्ड हो जाती हैं। इसी तरह फरिश्ते चिप हैं हमारे लिए, चिमटे हुए हैं हमारे साथ, वो एक एक चीज नोट कर रहे हैं। वला यज़लिमु रब्बुका अहदा। और अल्लाह कहते हैं अब समझ आई, जब सब अमल तुम देखोगे ना तुम कभी भी नहीं कहोगे कि अल्लाह ने मुझ पर जुल्म किया। आपका रब किसी पे जुल्म नहीं करेगा। साथ साथ इमेजिन करें और अपने आप को वहां पे मौजूद पाए और इमेजिन करें कि आप वहां पे मौजूद हैं, आपके हाथ में किताब है, डर रहे हैं, छोटी छोटी बातें जो आपने सोची भी नहीं थी कि ये गुनाह हो सकता है वो भी किताब में लिखी हुई, बड़ी से बड़ी बात जो लोगों से छुपाई वो भी लिखी हुई है। और फिर आप अफसोस के साथ खड़े हैं। आप सोचिए कि जब हम किसी को दुनिया में किसी को चीज दिखाना चाहते हैं ना, हम उसको बड़ा सजाते हैं, डेकोरेट करते हैं, आखिर में अपने अमाल अल्लाह को दिखाने हैं, अल्लाह हमारे अमाल को देखेंगे, हम अपने अमाल को डेकोरेट नहीं कर रहे, हम बेमकसद जिंदगी जी रहे। और हमें एहसास तक नहीं है कि हम किस राह पे चल रहे हैं। इस आयत की तिलावत सुनिए, साथ साथ इमेजिन कीजिए कि आप मैदाने हशर में खड़े हैं और किस हाल में आप वहां पे मौजूद हैं और क्या क्या प्रोसेस हो रहे हैं। وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا सोचते हैं कि जिन गुनाहों पे हमने माफ़ी मांग ली होती है उनका क्या हिसाब किताब होगा, क्या वो भी काउंट किए जाएंगे, उनका हिसाब देना होगा। पहली बात तो ये है कि हो सकता है और कहा भी जाता है कि सारे अमाल इंसान को दिखाए ज़रूर जाएंगे कि तुमने ये काम किए थे, फिर अल्लाह बताएंगे कि मैंने अपनी रहमत के सबब तुम्हारी नेकियों की वजह से इन गुनाहों को खत्म कर दिया, माफ कर दिया। और ये भी हो सकता है कि बिल्कुल डिलीट कर दिए जाए, दिखाए ही ना जाए। ये तो अल्लाह ताला उस दिन जो हमारे साथ करेंगे वो हम उस वक्त ही जाके देख पाएंगे ना। माफी मांगने से तौबा तो मिल जाती है लेकिन उस दिन गुनाहों का देखना ही शर्मिंदगी की वजह होगा। और फिर अल्लाह कुछ लोगों को ये भी कहेंगे ना कि जैसे दुनिया में मैंने तुम्हारा राज रखा था आखिरत में भी तुम्हारा राज रखूंगा। लेकिन हमें तो तैयारी करनी चाहिए ना गुनाहों से सदा सदा बचने की। हो सकता है हमें तौफीक ही ना मिले तौबा की और हम इस दुनिया से चले जाए, फिर क्या करेंगे। आप समझें कि अगर आप किसी स्कूल में पढ़ते हैं, यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं, आपकी क्लास में 100+ स्टूडेंट्स हैं, सामने ला के खड़ा कर दिया जाए और कोई आपकी वीडियो बनाई हो, किसी ने नॉर्मल सी वीडियो, आप दुपट्टा ले रहे हैं, स्टॉलर सेट कर रहे हैं, तो आप अपने अंदाज में लगे हुए, वो वीडियो आप नहीं देख सकते,
अपने एक्शंस को नहीं देख पाते, हमारी आम घर में रहने वाली वीडियो वायरल हो जाए तो हम शर्मिंदगी से सर नहीं उठा पाते। कॉमन सी बात है, आम सी वीडियो जो कि हमारा घर में और बाहर एक रवैया चेंज होता है। सोचिए कि जब जिंदगी की एक एक वीडियो जो हमने रातों में काम किए और जो हमने दिन में किए, जो हमने सबके साथ मिलकर किए, जो हमने तन्हा किए, जिनका सबको पता है जिनका किसी को नहीं पता, जो नीयतें बुरी रखी और ऊपर से मुनाफ़त का चेहरा लोगों को दिखाते रहे, तर्क जुमले जो लोगों को कह कर कर जलाते रहे, कुछ लोगों के सामने अपनी रेपुटेशन बनाई, कुछ लोगों को हर्ट करते रहे, एक एक चीज काउंट होगी, एक एक चीज लिखी हुई होगी किस सेक्शन से, किस नीयत से किसको तकलीफ दी। उस दिन एक बकरी सींग लगने की वजह से अपना बदला लेगी तो कुछ सोचे कौन कौन हमारा गला आके पकड़ेगा, कौन कौन हाजिर हो जाएगा सामने और आके कहेगा दो मेरा बदला, तूने मुझे दुनिया में इस जगह पर हर्ट किया था, तकलीफ पहुंचाई थी। आपको पता है हम समझते हैं कि हम सब कुछ है, यानी हम अपनी अपने आप को न जाने किस दुनिया का किस बस्ती का इंसान समझते हैं। हम समझते हैं दिल हमारा है, हम समझते हैं कि इस दुनिया में हमें भेजा गया है, सारे हकूक हमारे ही अदा होने चाहिए। यकीन जाने ला युगादिरु सगीरतुन वला कबीरतुन, अगर इस जुमले को अगर अंदर तक लेके चलाए ना तो दिल हिल जाता है। बाज़ुकात हम फेक स्माइल दे रहे होते हैं और अल्लाह ने वो भी काउंट की होगी, अहसाहा शुमार कर रखा हुआ होगा उसे भी। तो अल्लाह हम सबको तौफीक अता करे कि हम अपने नमा माल में अच्छे अच्छे अमाल काउंट करवा सके, लिखवा सके, ताकि क्यामत के दिन मुजरमीन की तरह हम डरे हुए हों। डरना तो एक नेचुरल चीज होगी ना, लेकिन इस चीज को देख के डरना नहीं, गुनाह जब नजर आएंगे सारे के सारे तो यकीन जाने उस वक्त मर भी नहीं सकेंगे, मौत को भी मौत आ जाएगी। हम सबको आखरत की अजाब से और उस दिन की जिल्लत और रुसवाई से बचाए। हमें हमारे अंदर इतना हौसला नहीं है, सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत आ गई है, उस दिन तो शायद बहुत ज्यादा हो जाए, सबके सामने मामला होगा। अल्लाह हम सबको आखरत के हिसाब से किताब से बचाए। अल्लाहुम्मा यस्अलुक अल-जन्नत वा'उज़ु बिका मिनन्नार, अल्लाह हम सब पे राजी हो जाए, हमें गुनाहों से बचा कर नेकियों वाली जिंदगी अता करे और हम क्वालिटी वर्क कर सकें, अल्लाह के सामने झुक सकें, आजिज़ हो सकें, अपने अंदर से अना तकब्बुर की सारी हसलतें निकाल कर आजिज़ हो जाए। उस दिन भी तो आजिज़ होना है ना, तो अगर आज ही हो जाएंगे तो बच जाएंगे ना। अल्लाह हम सबको बचा ले। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सुभानक अल्लाहुम व बिहमदिक नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।